नमस्कार जोहार सादरी टीवी में रोर मनकर स्वागत है। ठंडा कर जैसन मौसम बढ़ जाए, देखो जीव जंतु से लेके आदमी जन हर कोई के ठंडा में काफ़ी परेशानी होत है। एखन लगभग 11 बजत है और मैं रांची में आऊँ और रांची का सुदूरवर्ती क्षेत्र है ही, लगभग राजधानी से 15-17 किलोमीटर का दूर 10 माइल क्षेत्र में हर तरफ सन्नाटा है। ये आसपास हालांकि 11 बजे है और रात है, तो अंदाज नहीं लागत है कि इतना रात है, लेकिन देखो चारों बटे अंधेरा ही अंधेरा छाल है। रात का समय में कनकनी इसने भी बढ़ जाएला, तो बढ़ चुक है, काफ़ी ठंडा लागत है। मैं काम करके अब एखन अपन घर जाता हूँ। देखो रोड में पहुंच गई, हर तरफ सुनसान है, रास्ता खाली है। आदमी जन सब कोई ठंडा कर चलते अपन अपन घर में घुसला हैं। सब कोई ठंडा में कैसन बाँचब कोई के अपन अपन घर में आए। रोरे मन भी अपने आप का ख्याल रखू। कल की ठंडा करी मौसम में ख़ास तौर पे हमारे नागपुरी में कहावत है कि ये जाड़ में अगर बूढ़ा बुजुर्ग के बचाए ले ली तो उमन के आगे कोई भी मौसम आवेला तो ओकर में परेशानी नहीं होला। से ले छुआ हो चाहे बड़ हो, वैसे भी सर्दी खांसी कर आजकल बहुत ज़्यादा दौर चल पड़ी है। हालांकि पहले एक समय रहे जब ठंडा मौसम आवत रहे और ठंडा मौसम में सर्दी खांसी बुखार जर शीत ये सब आवत रहत रहे, लेकिन अब कोरोना वायरस संक्रमण हो चाहे फिर रोकर ओमिक्रॉन एक नया नाम देवत हैं कोरोना कर, तो ये तरह तरह कर बीमारी आजकल चल आवल है। काले कि एक समय रहे जब आदमी कहत रहे कि फूक दमू तो उड़िया जाबे, लेकिन अब कोई अगर फूक देवी या फूके चाहत है तो काफ़ी दिक्कत वाला बात हो जाएला। और सर्दी खांसी में ख़ास तौर पे ये लांघा बीमारी है कि अगर किसी सर्दी खांसी लाग है तो उकर संपर्क में जितना भी आदमी आवे तो उके होना तय है। इसलिए रोरेमन खास करके ये ध्यान जरूर रखब कि सर्दी खांसी के खो अगर भे है तो घड़ी घड़ी कोई आदमी मन के देखिला कि नाक में उंगली घुसाए के नेटा के निकलात हैं, तो उसन आदमी मन से हमेशा दूरी बनाए के रखब। और सर्दी खांसी जेके धैर्य सेकर से भी तनिकुन ओके कह दो कि चेहरा में कोनो ढाइप ले भाई, ढाइप ले कह मतलब कि मास्क लगाए ले। मास्क कोई भी मोटा दर हल्का रुमाल भी बन सकेला, लेकिन बहुत पतला कपड़ा के नहीं। देखो सुनसान रास्ता है, आजकल सड़क हादसा भी बहुत ज़्यादा होत रहेला। हालांकि दुकान दौरी से लेकर हर कुछ शांत है। शहर में अगर उन्होंने बात करब तो शहर में इतना पहर ले आदमी जागल रहे ना, लेकिन जाग के का करवाएं। ठंडा इतना ज़्यादा है कि कुछ अता पता नहीं चलत है। हालांकि घर में सब कोई दोबरल होवे, लेकिन सब कोई के दोबरल है भलाई भी है। हालांकि जानवर मन देखो, कुकुर मन सड़क में एकदम हिलोरी मारत हैं, अपन मस्त चाल में आए। हालांकि हमरे मन भी आज जानवर से कम नखी, अपने आप के ध्यान नहीं देविला। काम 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 बिहान खन उठत ही और काम, दिन भर काम, रात तक काम। एखन 11-12 बजे थे। यह बीच अपन जिम्मेवारी के भी देखना है। माए बाप भाई बहन पति पत्नी छुआ पुता हर चीज़ का जिम्मेवारी का निर्वहन भी हमरे के करे है। तो रोरमन के सादर टीवी के माध्यम से यह बताए चाहो ना कि रोरमन ये बढ़ल ठंडा में, ये कोरोना संक्रमण कर काल में अपन ख्याल रखू और बढ़िया से रहू, ताकि शरीर स्वस्थ रहो, रोरमन मस्त रह और स्वस्थ भी रहू। काले कि मौसम खराब है, अगर नहाए के मन करत तो बढ़िया
हल्का गुनगुना पानी करके नहाओ, बूढ़ा बुजुर्ग के ठंडा पानी से नहुआ से बाँचू। कल की कैसनो बाँचब, लेकिन आजकल जाड़ कर चलते सर्दी, मुड़ बथा, उल्टी, ब्लड प्रेशर वाला आदमी मन के भी काफ़ी परेशानी होएला। इसलिए हर चीज़ के देखते हुए ही अपन काम करना है।